मैकबुक रिपेयर करने लग गया है वो तो। मैकबुक हाँ, क्या करते हैं उसमें? कह रहा है तो पूरा आईफोन का ही सब कुछ। हाँ वो आईफोन का सही रहता है। कह रहा पैसे नहीं मिल जाता है, एक फोल्डर 10 से 15 हज़ार 20 हज़ार मिल जाते हैं ओके जी। एक फोन में। 1.5 लाख का तो है वो फोन करता है। कह रहा 6 साल में आती है। क्या बनाते हैं उसके अंदर? चार्जिंग हो गया, इसमें हार्ड डिस्क की प्रॉब्लम आती है। हम नहीं जानते। आगे बढ़ते हैं मुझे आखिर हार्ड डिस्क करा ना काम जो मैं खरीदवाया ना सॉफ्टवेयर। अभी इस ज़माने में मैंने कहा था कि दूसरे के बारे में रहता है अपना दिमाग भी चलाया तो नहीं। जब सब कुछ खत्म हो गया तब खरीदवाया तो मैं 5-5 हज़ार रुपये लेते थे उस टाइम में। उस ज़माने में बोला था।